नमस्कार दोस्तों, देखिए अभी दोस्तों हमारे पास एक गाड़ी आई थी जो कि इस गाड़ी में दोस्तों हैंडल बेयरिंग जो तो जाम हो गए थे एकदम। हैंडल इसका बहुत आवाज़ कर रहा था, कट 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 कट। और इसका जब हमने दोस्तों हैंडल खोला है तो देखिए दोस्तों इसमें फॉल्ट कहाँ पर निकला हमारा। देखिए अभी आपको दिखाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हैंडल जब हमने इसका खोला टी तो देखिए इसका बेयरिंग जो था हमारा टूट चुका है। देखिए ये बेयरिंग देखिए हमारा टूट गया, ये वाला। ठीक है, ये बेयरिंग हमारा टूट चुका है। देखिए बिल्कुल छर्रे अर्रे सब अलग होगा। देखिए अभी इसमें दोस्तों हम दूसरे बेयरिंग लगाएंगे नए, लेकिन इसमें बेयरिंग कौन से लगाएंगे हम? गोल गोल वाले। ठीक है, इसमें दोस्तों जाली वाले बेयरिंग पड़े थे, अब इसमें दोस्तों उसकी जगह गोल बेयरिंग लगाएंगे और आपको लगा के दिखाएंगे दोस्तों हैंडल हमारा कैसे चल रहा है। ठीक है, हैंडल में से बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी, कट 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 की। अब देखिए आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, अब इसमें नए बेयरिंग लगाएंगे हम। देखिए टूट गया बिल्कुल भी। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें। इसको हम निकालेंगे और इसकी जगह देखिए दोस्तों दूसरे बेयरिंग लगाएंगे। देखिए इसकी जगह दोस्तों हम ये वाला बेयरिंग लगाएंगे। ये बेयरिंग हमारा लगेगा। देखिए ध्यान से देखिए, इसका नंबर भी दिखा दे रहे दोस्तों आपको। ठीक है, ये वाला बेयरिंग लगाएंगे। ऐसे पड़ेगा पकड़ेगा। ये वाला बेयरिंग लगाएंगे इसमें। ये दिखाओ जी। ये देखिए दोस्तों हमने गोल बेयरिंग इसमें लगा लिया है। ये देखिए पहले हमारा बेयरिंग लगा था इसमें दोस्तों जाली वाला, इसकी जगह अपने दोस्तों गोल बेयरिंग लगाया है। अभी हैंडल चला के आपको दिखाएंगे दोस्तों कि कितना बढ़िया नरम हैंडल चलेगा हमारा। देखिए एक हमारे नीचे लगा लिया, इसमें 2 बार से लगाने होते हैं। ठीक है, देखिए एक हमने ऊपर लगा लिया। ठीक है, इसमें भी 2 बार से लगाना पड़ेंगे हमें। ठीक है, वीडियो को दोस्तों ध्यान देखिएगा। अभी हैंडल चला के आपको दिखाएंगे दोस्तों। ठीक है, हमारा यहाँ पर देखिए दोस्तों हैंडल का सर्विस था।
देखिए दोस्तों, हमने चकलेट कस लिया है। देखिए पूरा चकलेट हमने कस लिया इसको। अब हैंडल हम लगाएंगे और आपको दिखाएंगे हैंडल चला के कि हैंडल हमारा कैसा चल रहा है। ठीक है, देखिए कितना बढ़िया चल रहा है। देखिए बहुत बढ़िया चल रहा था, मक्खन की तरह एकदम है, इतना बढ़िया चलने लगा। फोटो आ जाए, ठीक है। अब हैंडल पकड़ेंगे, ओके। हाँ देखिए दोस्तों, अभी जो गाड़ी आई थी इसमें हैंडल हमारा बहुत टाइट हो रहा था। ठीक है, हमने इसमें हैंडल बेरिंग लगा ली है दोस्तों। अब देखते हैं हमारा हैंडल बेरिंग कैसे चला। देखिए इतना बढ़िया हैंडल चलना। ठीक है, ना इसमें कोई आवाज़ आ रही ना कुछ आ रही। ठीक है, बढ़िया हैंडल हमारा चल रहा है। अभी आपको दिखा दें, देखिए ये हैंडल हमारा अभी बहुत कट कट के आवाज़ कर रहा था। इसमें हैंडल बेरिंग हमने लगाए हैं दोस्तों। अब देखिए कितना बढ़िया हैंडल चल रहा है हमारा। ठीक है दोस्तों, वीडियो को देखिए, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तों।